तेरी बहन का कुत्ता काटूं, डिजिटल मोहब्बत कर रही है जैसी ऑनलाइन आता हूँ ऑफलाइन हो जाती है। तू आ रही हूँ मेरे घर आ भाई साहब, मैं अभी पहुंचने वाला हूँ। हाँ जी भाई साहब, डिजिटल काम करेंगे। दीदी जी मेरा यहाँ मंदिर लगी है, मुझे घर लेके चलो तुरंत यहाँ से। ये पहाड़ों से बोर हो गया। मैं कितनी दूर है घर? बेटे घर तो दूर ना है, पर रस बहुत है। क्या रस? अबे जब जब मुझे प्यास लगी तुमने पूरे लद्दाख कश्मीर में मुझे बिस्लैंडी की बोतल में पानी पिलाया।